सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं लियोसेल्बुटामॉल, अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइनफेंसिन सिरप। दोस्तों चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो इस सिरप का रेट है 86 रुपये 91 पैसा। चलिए इसके कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में आपको लियोसेल्बुटामॉल 1 mg, अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg तथा गुआइनफेंसिन 50 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। यह सिप्ला कंपनी का बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट माना जाता है। चलिए इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में देख ले। तो दोस्तों इस सिरप का ब्रांड नेम है लियोलिन प्लस सिरप। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में सर्दी, जुखाम या खांसी आ रहा हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे को अस्थमा हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। दमा की बीमारी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। छाती में कफ बन गया हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग करते हैं। फेफड़ों में इन्फेक्शन हो उसमें इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। सांस लेने में तकलीफ हो इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सांस से जुड़ी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप को हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से देते हैं। यदि बच्चे का वजन 6 से 10 kg के आसपास हो तो यह सिरप उसे 2 से 3 ml दिन में 2 से 3 बार दे, बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। घबराहट हो सकता है, पेट में जलन हो सकती है, गले में खराश हो सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, कब्ज की समस्या हो सकती है, उल्टी या मतली हो सकता है, चक्कर आने लगता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में दवा का रिएक्शन होता हो, हृदय का कोई बीमारी हो, गुर्दे में इन्फेक्शन हो, लीवर में प्रॉब्लम हो, पोटेशियम की कमी हो, शुगर की बीमारी हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।